राम राम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे मिनी ब्लॉग में। दोस्तों सुबह उठने के बाद मैं मुंह धुलकर हो गया रेडी, फिर उठाया अपना सामान और चल दिया वर्कआउट करने। दोस्तों मेरे पास कोई जिम तो है नहीं, तो मैंने आज अपने ट्रक का डाला का ही बना लिया है जिम। तो आ गया मैं अपने जिम में दोस्तों। फिर मैंने सबसे पहले खाया केला। केला खाने के थोड़ी देर बाद दोस्तों किया वार्म अप करने के बाद दोस्तों आज हम करेंगे अपने शोल्डर का तगड़ा वर्कआउट। तो फिर मैंने सबसे पहले मारा दोस्तों 4 सेट बारबल प्रेस, फिर उसके बाद मारा 4 सेट अर्नोल्ड प्रेस, फिर उसके बाद मारा 4 सेट डंबल साइड रेज, फिर मारा 4 सेट डंबल फ्रंट रेज, फिर लास्ट में स्ट्रेक्स करके दोस्तों कर दिया अपना वर्कआउट खत्म। फिर खाया केला। केला खाने के बाद आगे वापस अपनी गाड़ी में। गाड़ी में आने के बाद दोस्तों मैंने बॉयल किए अंडे। फिर अंडे खाने के बाद दोस्तों कर दिया अपना ब्लॉग खत्म। तो आज का मेरा ब्लॉग कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए।